गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अखिलेश। वेलकम टू बैक माय चैनल स्पिनिंग व्हील्स पे। अभी बजे सुबह के 6 एंड हम निकल रहे गेड़ा मारने के लिए कुंभे। कुंभे अराउंड यहाँ से 115 किलोमीटर्स है एंड वहाँ पे बहुत ही प्यारा वेदर हो रहा है एंड वाटरफॉल भी बहुत प्यारा है। चलिए निकलते हैं यहाँ से, डायरेक्टली गाड़ी के ऊपर मिलते हैं। चलिए फिर निकलते हैं यहाँ से। एक्चुअली बहुत टाइम हो गया मेरे को लेके निकले हुए, अराउंड 2.5 मंथ हो चुके हैं। क्लाइमेट बहुत ज़्यादा प्यारा हो रहा है। अराउंड अभी 22-23 डिग्री सेल्सियस है। बहुत चिल्ड हो रही है अभी। सो अभी का रूट है हमारा, यहाँ से हम लोग रिवर भिक्कुमपुर के हम लोग तामी घाट होके मानगांव का जो मानगांव की तरफ हम लोग जाने वाले हैं, क्योंकि उन्हीं से हमारा एक सिंगल रोड है आने जाने के लिए। पहाड़ों में बहुत ही प्यारा मौसम हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लोग फॉग प्रॉपर मतलब पहाड़ के ऊपर आया हुआ है। मतलब बारिश के चांसेस हैं वैसे, देखते हैं अभी। बट ऑसम वेदर, ऑसम। एक्चुअली थोड़ा सा पुलिस वालों का भी टेंशन है, क्योंकि वीकेंड लॉकडाउन है पुणे में। एंड थोड़ा सा डर ही लगा कि अगर उनको कहीं पे रोक दिया तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। बट देखते हैं अभी। वहाँ पे थोड़ी सी बारिश होके गई है, रास्ते के ऊपर थोड़ा स्लो चल रहा है, उसके वजह से आराम से गाड़ी चलानी पड़ेगी। नहीं तो बहुत ही ऑसम रोड है यहाँ पे। इस गाड़ी चलाने में इतना मजा आ रहा है ना कि पूछो मत। यहाँ पे अभी छोटे छोटे वाटरफॉल्स दिखना स्टार्ट हो चुके हैं। मतलब प्रॉपर हम लोग तांगे घाट के अंदर है। यहाँ पे एक छोटा सा वाटरफॉल है। आगे जाके वहां पे ऊपर की साइड में एक है, बट वो इतना अच्छे से दिखेगा नहीं कैमरे में। आप नज़ारे देख सकते हैं यहाँ के, बहुत ही प्यारा नज़ारा है। यहाँ से स्ट्रेट हम लोग जाएंगे देवकुंड की तरफ। एंड यहाँ से अगर हम लेफ्ट साइड में टर्न मारते हैं तो हम लोग चले जाएंगे मानगांव की तरफ। तो ये एमआईडीसी रोड है। तामिल घाट में एकदम ऐसे बादल थे और यहाँ पे बहुत ही ज्यादा धूप है। मतलब पूरा का पूरा से क्लाइमेट एकदम से चेंज हो गया है यहाँ पे। इस साइड जाने वाले निजामपुर कांचा ड्राइवर बस का। ओके, तो यहाँ पे आगे पॉइंट पे दो रोड आ जाते हैं। एक जाता है किले मानगढ़ एंड एक जाता है किला रायगढ़। तो हमें मानगढ़ फोर्ट की तरफ आना है। मतलब इतना ऑसम नज़ारा है यहाँ पे। मतलब मेरे आसपास बहुत फॉग है, बट इतना इसमें दिख के नहीं आ रहा कैमरे में, बट बहुत ही प्यारा दिख रहा है यहाँ से।
मतलब पूरा का पूरा फॉग है यहाँ पे। मेरे आसपास भी फॉग है बट कैमरे में इतना समझ में नहीं आ रहा है। अब हम लोग यहाँ से आए एंड अब ऊपर की तरफ जाएंगे हम लोग यहाँ पे। सो ये ब्रिज क्रॉस करने के बाद हम लोग इस साइड में टर्न मारा। एक्चुअली गलती से हम लोग अंदर गांव की तरफ चले गए थे, वहां से नहीं है। अब ब्रिज क्रॉस करते ही आप यहाँ पे आप गाड़ी पार्क कर सकते हो एंड फिर यहाँ से आप चल के जाओगे नीचे। पहुंचने के लिए बहुत टाइम लगा बट फाइनली पहुंच चुके हैं। अराउंड 4 आवर्स लगे हमें यहाँ पे पहुँचने। 120 किलोमीटर ही है बट स्लशी एरिया था एंड तामनी घाट था तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्लो आए हम यहाँ पे आते थे। एंड यहाँ पे मतलब अराउंड आधा घंटा हो चुका है रुके हुए हम लोग की। वाटरफॉल दिखे हमें बट अभी वाटरफॉल दिखना स्टार्ट हो चुका है। ओके अराउंड हाफ एन आवर यहाँ पे रुके हुए थे तो ये वाटरफॉल देखने के लिए। मतलब बहुत प्यारा दिख रहा है यहाँ से। वो आप लोग देख सकते हैं यहाँ से वो स्टेप वाइज नीचे जा रहा है एंड इस तरफ जा रहा है। मतलब मैंने देखा हुआ फर्स्ट टाइम इतना वाटरफॉल है ये। बहुत प्यारा है। ओके जैसे हम वहां से निकले वहां पे वापस फॉग आ चुका है। एक चीज हमेशा अगर मैं हम थोड़ी गलती करते हैं कि हम वाटरफॉल जब डालते कुंड में तो हमको डायरेक्टली वो गांव की तरफ लेके जाता है। तो ये जो ब्रिज है वहां से आपको इधर आके यू टर्न लेना है। हार्डली 100-150 मीटर के यहाँ पे वाटरफॉल आपको दिखेगा। वाटरफॉल के हम लोग जा नहीं सकते। चलिए निकलते हैं यहाँ से फिर। सो फार सो गुड। ओके सो इस वाटरफॉल का स्टार्टिंग पॉइंट है। आप देख सकते हो यहाँ पे 1 2 3 4 अराउंड बहुत सारे वाटरफॉल है। अब वहां पे जाने की हम लोग रिस्क नहीं लेंगे पर ठीक है। इस फॉग हटने की वजह से और ज्यादा प्यारा दिख रहा है ये। चलिए निकलते हैं यहाँ से। अगर कुछ बीच में देखने के लिए मिलता है तो कैमरा ऑन करते हैं, नहीं तो डायरेक्टली यहाँ से निकल जाते हैं हम लोग। अब घर की तरफ भूख भी लगी चाहते हैं अभी हसीन वादियों के मजे लेते हो जाते हैं अभी। बारिश हो रही है इसकी वजह से एक चाय ब्रेक लिया हुआ है एंड देखते हैं जब बारिश खत्म हो जाए तो यहाँ से निकलेंगे हम लोग। पहुंच चुके हैं। आते वक्त बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, इसकी वजह से हमने हेलमेट कैमरे को ऑफ करके रखा हुआ था एंड आते वक्त 2 जगह पे चेक पॉइंट्स भी लगे थे बट वहाँ पे पुलिस वाले ने हमें रोका नहीं। बहुत मज़ा आया, आप भी एक बार जाके आइए। चलिए इस ब्लॉग को हम यहीं पे एंड कर देते हैं। अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक कीजिए। सो फार सो गुड। हंसते रहो मुस्कुराते रहो। बाय बाय।